आपको ये जानकर यकीन नहीं होगा कि विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की शादी में 77 करोड़ रुपए खर्च हुआ था। क्या आपने कभी सोचा है कि हम सोते वक्त खर्राटे क्यों मारते हैं? स्लीप में दो प्रकार के होते हैं, पहला नॉन रैम और दूसरा रैम। नॉन रैम का मतलब होता है कि नॉन रैपिड आई मूवमेंट और रैम का मतलब होता है कि रैपिड आई मूवमेंट। इस नींद में इंसान बहुत ही गहरी नींद में होता है और जब आप गहरी नींद में होते हो तब आपके मसल्स रिलैक्स कर रहे होते हैं, तब आपका मुंह, जीभ, गला भी रिलैक्स कर रहे होते हैं। इस दौरान सांस मुश्किल से अंदर जा पाता है और वो वाइब्रेट क्रिएट कर देता है। इस वजह से हम सोते वक्त कराटे मारते हैं।